प्यारे विद्यार्थियों, आपां कल जिहड़ी आई दी साउंड कीती सी उसनूं ही अगे बनाते हैं। जरा ध्यान नाल सुनना। आई पी नाल मिलके की साउंड बनाएगा? इप। की साउंड बनाएगा? इप। आई पी इप, आई पी इप, आई पी इप, आई पी इप। एक गल बच्चों ध्यान रखना गा, तुसी की करना गा, आई पी इप नहीं बोलांगे। हुण सीधी साउंड कढ़ांगे। देखो बच्चों, इप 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 इप। हुण जो भी कॉन्सोनेंट लग जाएगा मूहरे तां की साउंड बन जाएगी? ड इप डिप, ह इप हिप, ल इप लिप, न इप निप, स इप सिप, ट इप टिप, ज इप जिप। एक बार दोबारा तो बच्चों, ड इप डिप, ह इप हिप, ल इप लिप, न इप निप, स इप सिप, ट इप टिप, ज इप जिप। इसी तरह ही आई ते एम मिलके की साउंड करेंगे बच्चों? इन। की साउंड करेंगे बच्चों? आई ते एम इन, आई ते एम इन। देखो बच्चों, आई एम इन, इन आई एम नहीं कहांगे, हम साउंड तो ही करांगे। इन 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 इन। देखो कॉन्सोनेंट ड लाता, डिम, ह इम हिम, स इम सिम, र इम रिम। क्लियर बच्चों? इसी तरह ही आई ते एक्स मिलके की साउंड करेंगे बच्चों? एक्स। की साउंड करेंगे? एक्स। क्स। एक्स दी साउंड कस, आई दी ई, एक्स। देखो बच्चों, एक्स एक्स एक्स। जब स कॉन्सोनेंट लाता सिक्स, म कॉन्सोनेंट लाता मिक्स, फ कॉन्सोनेंट लाता फिक्स। एक बार दोबारा तो, सिक्स स एक्स सिक्स, म एक्स मिक्स, फ एक्स फिक्स। इसी तरह ही आई डबल एल नाल मिलके की आवाज कढ़ेगा? इल इल। की आवाज कढ़ेगा? इल। आई इल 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 इल। ब नाल की बनावेगा? ब इल बिल, फ इल फिल, ह इल हिल, म इल मिल, ट इल टिल, अगे प इल पिल, व इल विल। आ देखो इत्थे ब्लेंड्स आ गया बच्चों, स्ट। की केड़ा ब्लेंड है बच्चों? एस टी मिलके केड़ा ब्लेंड बनाने ने? स्ट। स्टिल। की बन गया इत्थे? स्टिल। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਧਿਆਨ ਦੇਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ, आई या कोई भी कॉन्सोनेंट तो बाद फिर ई वावल आ जाए। ध्यान नाल सुनने वाली गल है बच्चों, आई प्लस की थां ते कोई भी कॉन्सोनेंट ते उदों बाद ई वावल अखर आ जाए तो आई अपने वाली ही साउंड कढ़ेगा, यानी कि आई दी साउंड कढ़ेगा। तुसीं पहलां देखिएगा जिन्ने भी आपां शब्द पढ़े ने, आई किहदी साउंड कढ़ रहा बच्चों? ई दी। किहदी साउंड कढ़ रहा? ई दी। ਇਹਦਾ ਇੱਕ रूल है बच्चों, ਜਦੋਂ आई ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਵੀ ਕੌਨਸੋਨੈਂਟ ਆ ਜੇ ਤੇ ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਅਖੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਯਾਨੀ ਕਿ ਕੌਨਸੋਨੈਂਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਈ ਆਵੇ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਵਾਵਲ ਅੱਖਰ ਨੇ ਉਹ ਆਪਣੀ ਹੀ ਸਾਊਂਡ ਕੱਢਣਗੇ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ आई ਨਾਲ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਦੇਖੋ ਬੱਚੋ, ਆ ਦੇਖੋ आई, ਆ ਕੌਨਸੋਨੈਂਟ ਕੀ ਆ ਗਿਆ ਬੱਚੋਂ? ਵੀ। फिर वावल की आ गया? ई। यानी कि ये रूल दे विच आई अपनी ही आवाज कढ़ेगा। देखो आई वी ई आईव, आई एन ई आइन, आई एन ई आइन, आई एन ई आइन, आई सी ई आइस, आई सी ई आइस, आई के ई आइक, आई पी ई आइप, आई टी ई आइट। क्लियर बच्चों? ਜਦੋਂ भी किसी भी वावल तो बाद कोई कॉन्सोनेंट अखर आ जाए उस तो बाद एंड च ई आवे तो वावल जिमें कि आप उन्होंने पढ़ते हाँ उवें ही आवाज कढ़णगीਆਂ। हुण इहनूं देखिए बच्चों, आ क्लीयर हो गया? आइव, आइन, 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 आइस, आइस, आइक, आइप, आइट। इन्हां मूरे जो कॉन्सोनेंट ला देंगे फिर की आवाज होनी? फ आइव फाइव, न आइन नाइन, ल आइन लाइन, ट आइन टाइन, म आइस माइस, र आइस राइस, ल आइक लाइक, प आइप पाइप, क आइट काइट।
बच्चों एक बार आपां इस नूं दोबारा तो रिसाइट कर लिए। ड इप डिप, ह इप हिप, ल इप लिप, न इप निप, स इप सिप, ट इप टिप, ज इप जिप, आ रह गया सी पहला, प इप पिप। इसी तरह ही ड इम डिम, ह इम हिम, स इम सिम, र इम रिम, आई एक्स एक्स, स एक्स सिक्स, म एक्स मिक्स, फ एक्स फिक्स। इसी तरह ही आई एल एल, ब इल बिल, फ इल फिल, ह इल हिल, म इल मिल, ट इल टिल, प इल टिल, व इल विल, ब्लेंड आ गया, स्ट इल स्टिल। अगे देखो फ आइव फाइव, न आइन नाइन, ल आइन लाइन, ट आइन टाइन, म आइस माइस, र आइस राइस, ल आइक लाइक, प आइप पाइप, क आइट काइट। बच्चों इसनों बार बार तुसी ਇਹਦਾ पहला पार्ट है दूजा पार्ट चंगी तरह ध्यान नाल सुनना है ते बार बार इसनों सुन के अपने दिमाग दे विच बिठा लेना है तां जो आपां साउंड आई दी जिहड़ी भी साउंड है ई या आई इसनों भुल्लीए ना। थैंक यू।